हो तापस बेस जनक सिय देखी, तापस बेस जनक सिय देखी, भयउ प्रेम परितोष बिसेखी, भयउ प्रेम परितोष बिसेखी, पुत्री पवित्र किए कुल दो, सुज सदा वाला जगु कह सबको, सुज सदा वाला जगु कह सबको। तो चित्रकूट में सीता जी को तपस्विनी वेश में देखकर जनक जी को विशेष प्रेम और संतोष हुआ। उन्होंने कहा, हे बेटी, तूने दोनों कुल पवित्र कर दिए, तेरे निर्मल यश से सारा जगत उज्जवल हो रहा है। और ऐसा सब कोई कह रहे हैं। जिति सुर सरि कीरति सरि तोरी, जिति सुर सरि कीरति सरि तोरी, गबनु कीन विधि अंड करोरी, गबनु कीन विधि अंड करोरी, गंगा वन थल तीन बड़े रे, यही किए साधु समाज घने रे, यही किए साधु समाज घने रे। श्री जनक जी कहते हैं कि हे बेटी सीते, तेरी कीर्ति रूपी नदी देव नदी गंगा को भी जीतकर करोड़ों ब्रह्मांडों में बह चली है। गंगा जी ने तो सिर्फ पृथ्वी पर ही 3 स्थानों यानी हरिद्वार, प्रयागराज और गंगा सागर को बड़ा तीर्थ बनाया है, पर तेरी इस कीर्ति रूपी नदी ने तो अनेकों संत समाज रूपी तीर्थ स्थान बना दिए हैं। पितु सात स्नेह सुबानी, पितु सात स्नेह सुबानी, सिय सकुच महु मनहु समानी, सिय सकुच महु मनहु समानी, पुनि पितु मातु लेने उर लाए, सिख आशीष सहित दीन सुहाई, सिख आशीष सहित दीन सुहाई। पिता श्री जनक जी ने तो ये इसने से सच्ची सुंदर वाणी कही, परंतु अपनी बड़ाई सुनकर सीता जी मानो संकोच में समा गई। पिता माता ने उन्हें फिर से हृदय से लगा लिया और हित भरी सुंदर सीख और आशीर्वाद दिया। कहति नसीय सकुच मन माही, कहति नसीय सकुच मन माही, यहाँ बसब रजनी भल नाही, यहाँ बसब रजनी भल नाही, लखि रुख रानी जनायउ राऊ, हृदय सराहत सीलु सुभाऊ, हृदय सराहत सीलु सुभाऊ। सीता जी कुछ भी कहती नहीं है, परंतु मन में वे संकोच कर रही हैं कि रात में सासुओं की सेवा छोड़कर यहाँ रहना अच्छा नहीं है। तो रानी सुनैना जी ने जानकी जी का रुख देखकर यानी उनके मन की बात समझ करके राजा जनक जी को बता दिया। तब दोनों अपने हृदयों में सीता जी के शील और स्वभाव की सराहना करने लगे। बार बार मिल भेंट सिय विदा कीन सन्मानी, कही समय सिर भरत गति, रानी सुबानी सयानी, सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम। राजा रानी ने बार बार मिलकर और हृदय से लगाकर तथा सम्मान करके सीता जी को विदा कर दिया। चतुर रानी ने समय पाकर राजा से सुंदर वाणी में भरत जी की दशा का वर्णन किया। सुनि भूपाल भरत व्यवहारो, सुनि भूपाल भरत व्यवहारो, सोन सुगंध सुधा शशि सारो, सोन सुगंध सुधा शशि सारो, बूदे सजल नयन पुलकेतन, सुजसु सराहन लगे मुदित मन, सुजसु सराहन लगे मुदित मन। सोने में सुगंध और समुद्र से निकली हुई सुधा में चंद्रमा के सार यानी अमृत के समान भरत जी का व्यवहार सुनकर राजा श्री जनक जी प्रेम में विह्वल हो जाते हैं।
तथा वे अपने प्रेमाश्रुओं के जल से भरे नेत्रों को मूंदकर भरत जी के प्रेम में ध्यानस्थ हो गए। वे शरीर से पुलकित हो गए और मन में आनंदित होकर भरत जी के सुंदर यश की सराहना करने लगे। सावधान सुनो सुमुख सुलोचनी, भरत कथा भव बंद विमोचनी। धर्म राजन ब्रह्म विचारू, यहाँ जथा मति मोर प्रचारू, यहाँ जथा मति मोर प्रचारू। राजा श्री जनक जी कहते हैं कि हे सुमुखी, सुनैना, सावधान होकर सुनो। भरत जी की कथा संसार के बंधन को छुड़ाने वाली है। धर्म, राजनीति और ब्रह्म विचार, इन तीनों विषयों में अपनी बुद्धि के अनुसार मेरी थोड़ी बहुत गति है, अर्थात इसके संबंध में मैं कुछ जानता हूं, सो मैं आपको बताता हूं। सोमति मोरी भरत महिमाही, सोमति मोरी भरत महिमाही। कह का छल छुअत न छाई, कह का छल छुअत न छाई। विधि गणपति अहिपति शिव शारद, कवि कोविद बुध बुद्धि विशारद, कवि कोविद बुध बुद्धि विशारद। वह धर्म, राजनीति और ब्रह्म ज्ञान में प्रवेश रखने वाली मेरी बुद्धि भरत जी का महिमा का वर्णन तो क्या करे, यानी छल करके भी उसकी छाया तक को नहीं छू पाती। ब्रह्मा जी, गणेश जी, शेष जी, महादेव जी, सरस्वती जी, कवि, ज्ञानी, पंडित और बुद्धिमान, सब किसी को भरत जी के चरित्र, कीर्ति, करनी, धर्मशील गुण और निर्मल ऐश्वर्य समझने में और सुनने में सुख देने वाले हैं। और पवित्रता में गंगा जी का तथा स्वाद यानी मधुरता में अमृत का भी तिरस्कार करने वाले हैं। भरत चरित कीरति करि तूति, भरत चरित कीरति करि तूति। धर्मशील गुण विमल विभूति, धर्मशील गुण विमल विभूति। समुझत सुनत सुखद सब काहू, सुचि सुर सरि रुचि निदर सुधाऊ, सुचि सुर सरि रुचि निदर सुधाऊ। निरवधि गुण निरुपम पुरुष, भरत भरत सम जानी। कहिय सुमेरु किसेर सम, कवि कुल मति सकुचानि। सियावर रामचंद्र शंकर हरि ओम। श्री जनक जी कहते हैं कि भरत जी असीम गुण संपन्न और उपमा रहित पुरुष हैं। भरत जी के समान बस भरत जी हैं और दूसरा कोई नहीं हो सकता। यानी सुमेर पर्वत को क्या शेर के बराबर कह सकते हैं, इसलिए उन्हें किसी पुरुष के साथ उपमा देने में कवि समाज की बुद्धि भी सकुचा जाती है। तो बस आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं। नमस्कार, जय श्री राम।